आज मैं अपनी फोर्ड फिगो सर्विस के लिए लेके आया हूँ। मेरी गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही है, मेरे फ्रंट ब्रेक पैड आवाज़ कर रहे हैं। उसको मैं कैसे उस नॉइज़ को बिना ब्रेक पैड खोले दूर कर सकता हूँ वो बताता हूँ। मैं इसमें ब्रेक क्लीन करने वाला हूँ। ब्रेक क्लीन करने के लिए मैं यूज़ ले रहा हूँ ऑटो पिकअप की तरफ से आने वाला ये ब्रेक क्लीनर। इसको यूज़ करना बहुत आसान है। क्या करना है आपको, इधर ब्रेक जो है ना इस पर स्प्रे करना है और ये डस्ट वगैरह सारे निकलना बाहर आ जाएगी। ठीक है, ये देखिए जो गंदगी थी वो साफ़ हो जाएगी और जो डस्ट वगैरह थी वो बाहर आ जाएगी इस टाइप से। दिख रहा है। सो ऐसा करके ब्रेक क्लीनर जो ब्रेक है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। और इस टाइप से ये लगभग आपका 250 की MRP है, बट इससे भी सस्ता मिल जाएगा। आईडी मेरा टैग कर रखी है और डिस्क्रिप्शन में इसकी कॉन्टैक्ट डिटेल और एड्रेस है। दिल्ली कंपनी है तो ट्रस्टेबल कंपनी है, सो आप ये परचेज़ कर सकते हैं ऑटो पे। बाकी से ऑयल वगैरह सब चीज़ आती है, ग्रीसिंग वगैरह आपको जो इंटीरियर क्लीनिंग आउट एक्सटीरियर क्लीनिंग जो प्रोडक्ट चाहिए सब मिल जाएंगे आपको इस कंपनी में।